अंशु भाई कैसे हो? तो गाइस मिथपेट ने आज अपने चैनल पे एक वीडियो डाला एंड इस वीडियो का टाइटल एंड थंबनेल आप लोग देख ही सकते हो कि इसमें टोटल गेमिंग का फेस रिवील किया गया है एंड इस वीडियो में गेमर फ्लीट, देसी गेमर, स्ले पॉइंट एंड और भी बहुत सारे यूट्यूबर्स का रिएक्शन है। तो आइए आपको मिथपेट की वीडियो से वो वाली क्लिप दिखा देता हूँ। कर ले क्या बचा है, ये गंद दिखाना बंद करो आप। तो हेलो भाई लोग, कैसे हो? मेरा नाम है अजय और आप लोग देख रहे हो टोटल गेमिंग चैनल। मेरे साथ आज मिथपेट चिमकांडी। इज्जत भी घटा दो, भेस भी कमा दो, सब घटा दो, मेरे को कुछ नहीं बोलना। मेरे डायमंड मेरे पास सही है, मैं तो पहनता नहीं हूँ, बस पड़ा होता है। ये क्या है आपके रूम में? लैडर क्या है? क्या आप फैन रोज साफ करते हो? कलर करवा रहा था यार। कलर आप ही कर रहे हो? कलर ये मेरे पे क्या मिला देखो, फ्री फायर का। ये देखो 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 मिल गया। सेम हुडी है आपके पास। ये आपको आता है क्या गुजराती पढ़ना? तो गुजरात से पढ़ना तो आता होगा ना। ऐसे क्या लॉजिक नाम की कोई चीज नहीं है तुम पे। मुझे एक बात बताओ, इसके बाद आज के बाद आप फेस कैम वीडियो बनाओगे? नहीं बनाऊंगा। मुंह नहीं दिखाओगे इसके बाद? आदत ही नहीं है ना, आदत पड़ने का टाइम लगेगा थोड़ा। जो एक बार आपका वापस एक बार इंट्रो कराना। एक बार प्लीज प्लीज। यार मेरे को बहुत पसंद आ रहा है, जब रियल में सुन रहा हूँ ना बहुत मजा आ रहा है। एक बार करना वापस। तो हेलो भाई लोग, कैसे हो? मेरा नाम है अजय और आप लोग देख रहे हो टोटल गेमिंग यूट्यूब चैनल और मेरे साथ आज बैठे हैं मिथपेट द अल्टीमेट चिमकांडी, जो अभी मेरा जान ले चुका है। अरे गलत कर, इसको ना इसके साथ मिला के खाओ, ज्यादा मजा आएगा। नहीं मिला के गुजरात में बस ढोकला ही मिलता है क्या? मैं तो अंशु भाई कैसे हो? अरे मजा आ गया। हो गया सही बता। सही। अज्जू हेलो प्रणव भाई, कैसे हो? कैसे हो सर जी? समझ ही नहीं आ रहा हो क्या रहा है। टोटल गेमिंग कभी अपना चेहरा नहीं दिखाने वाला। बोलो हाय। मैं दिखा दिया अभी। अरे सही। अरे फिर से चेहरा दिखाई यार, विश्वास क्यों रहा यार? नहीं टोटल गेमिंग वाला फिर से भी नहीं, कुछ भी नहीं, ऐसा थोड़ी होता है। दिखा फोटो दिखा। अरे मानसी जी हेलो। कलर भाई मिथपेट ने तो दुनिया का सबसे बड़ा काम कर दिया। यस तुम सब लोगों का पोपट हो चुका है। आई थिंक आधे लोगों का तो हुआ ही है। झूठ मत बोलो, आज है अप्रैल फूल डे एंड हर साल की तरह मिथपेट ने करके दिखाया। मैं बता रहा हूँ ये प्रैंक करने में बहुत मेहनत लगी है। मुझे लिटरली ऑनलाइन 2 अज्जू भाई मिले फेक वाले, उनके बीच में मैंने कंपटीशन की और देखा कि सबसे अच्छा आवाज कौन निकालता है। तो हेलो भाई लोग, कैसे हो? मेरा नाम है अजय और आप लोग देख रहे हो टोटल गेमिंग चैनल और मेरे साथ खेलने वाले मिथपेट भाई। तो भाई लोग यार सभी लोगों का स्वागत है आज के वीडियो में। मेरा नाम है अजय, आप लोग देख रहे हो टोटल गेमिंग चैनल। तो भाई लोग डूड दोनों सेम है यार, मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ अभी किसको लूं। अज्जू भाई का सरनेम क्या है? सरनेम है भाई। वाह वाह वाह। फिर मैंने सिद्धार्थ को यहाँ पे बुलाया। मैं नहीं गया था गुजरात। यस अज्जू भाई सीरियसली